उस्ताद क्या हाल है? ठीक है ए पोयो आए लाले क्या चक्कर है ठीक नहीं? हाँ क्या ना अभी था क्या नहीं मैं सुने हैं इनके गाजी बोर्ड वाली साइड होंगे क्या चक्कर क्या है क्या बने थे यार ये पोयो आयल तो पता नहीं क्या नवे नवे मस्तिया ये पास में डायलॉग बने थे। अच्छा कम हम दे दी जी हाँ काम शाम कुछ है हमसे क्या ना फारे गए मारे के जे में कोई आयल कार करते लोगों को व्यूज बढ़ाने वास्ते सही सही गाल है बिल्कुल कोई मुतमिन अच्छा ये याद नहीं ये करो चाहते बस पेट्रोल में सुनसी गाड़ी ये क्या होने सही होनी है गाल कहना ये सेटिंग के ऊपर कार्बोरेटर की सेटिंग गुस्सा करो इन जा हाँ ठीक है वो कैमरा थोड़ा हाँ ये तो कार्बोरेटर की सेटिंग देनी है तो क्या नाम है रेस सेट दी हाँ कार्बोरेटर की सेटिंग कर जो बस क्या कोई चीज नहीं। अगर अगर गाड़ी पेट्रोल तो गिनती से चलती ना जी हाँ पेट्रोल गिनती है लेकिन इतनी जो सेटिंग कराना तो थोड़ा घट गिनती है लेकिन गिनती जरूर है। हाँ ये नहीं कि खत्म दे बिल्कुल ये सिंघाड़ा वाली गाल गलत गलत है पेट्रोल तक कम ये व्यूज चाहिए नहीं व्यूज कितने सारा कुछ पेट्रोल तक कम से कम पेट्रोल लाजमी को दी गाड़ी है कुछ भी थी वे ना है कि सेटिंग है थोड़ा पेट्रोल कम बनने है हाँ सही है अच्छा बैरिंग खत्म बिल्कुल सही ये है बैरिंग ला देते हैं कलाचा थोड़ा हाँ और माशाल्लाह लेने जो फिट करे बोला खैर करे बाकी सही थी चलती कम ना हाँ बेहतरीन चले जी शुक्रिया।